जय सिया राम दोस्तों, श्री रघुनाथ चैनल पर आपका स्वागत है। आज घरेलू टिप्स कॉर्नर में मैं एक ऐसे तेल के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि आपके बच्चों व बड़ों सभी के लिए यह बहुत ही असरदार तेल है। इस तेल में जो चीजें इस्तेमाल की गई है वो आसानी से आपके किचन में अवेलेबल होती हैं। फ्रेंड्स, इस तेल को लगाने से आपके बच्चों को सर्द हवाओं से और सर्दी खांसी जैसी बीमारियों से आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। यदि आप कहीं घूमने जा रहे हैं वहां पर भी इस तेल को आप लेकर जाएं साथ में और अपने बच्चे की बॉडी पर इसको हल्के हाथ से लगा दें, जिससे कि वे सर्द हवाओं व इस तरह की बीमारियों से बचा रहेगा। तो आइए जानते हैं इस तेल को लगाने की विधि क्या है। फ्रेंड्स, नंबर 1 पर आपको बच्चे को इस ऑयल को बच्चे के हेड पर यहाँ इस जगह पर हल्के हाथ से इसको मालिश करनी है। नंबर 2 पर आपके बच्चों के चेस्ट पर इसको हल्के हाथ से मसाज करें। नंबर 3 पर आप बैक साइड में अपने बच्चे के हल्के हाथ से मसाज करें। और नंबर 4 पर आप पैर के तलवों पर इसे लगाएं। आप यदि बच्चे को एक चीज और इस बच्चे को यदि किसी बच्चे को ज्यादा सर्दी खांसी जैसी बीमारी है तो आप इस बच्चे को 3 टाइम सुबह दोपहर सोते समय इस तेल को लगाइए। आप देखेंगे कि अगले दिन बच्चा बहुत रिलीफ महसूस कर रहा है, वो रात भर भी आसानी से सोएगा। और यदि किसी बच्चे को कम है ये समस्या तो भी आप इसको सुबह शाम लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, यह बहुत ही असरदार तेल है। आप इसे प्लीज एक बार जरूर आजमाइएगा और तथा अपने सुझाव हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इस तेल आइए तो जानते हैं इस तेल को बनाने की विधि क्या है। तो फ्रेंड्स, हमें सबसे पहले चाहिए सरसों का तेल, कुछ लहसुन की कलियां, थोड़ी सी अजवाइन, मेथी दाना और चुटकी भर हल्दी। और साथ में जिसमें हम तेल बनाएंगे वो बर्तन, मैंने यहाँ तड़का पैन का इस्तेमाल किया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। फिर जो आपको सामान बताया है उसको उसी तरह से 1 बाय 1 करके डालना है। लहसुन की कलियां, अजवाइन, मेथी दाना, और गैस को हम बिल्कुल सिम रखेंगे। और चुटकी भर हल्दी। फ्रेंड, इसको बनाने का सिर्फ यही तरीका है कि हमें इस बात का ध्यान करना है जो हमने इसमें लहसुन की कलियां डाली हैं वो हमें बिल्कुल ब्लैक नहीं करनी है, बस सुनहरे रंग का उनको करना है। और जैसे ही वो कलियां सुनहरे रंग की हो जाए समझिए हमारा तेल बन चुका है। तो अभी ये सुनहरे रंग का नहीं हुआ है, इसको बस हल्के गैस पर इसको पकने देंगे, थोड़ा वेट करेंगे, उसके बाद तेल बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी लहसुन की कलियां सुनहरे रंग की हो गई हैं। इसको गैस बंद कर देनी है और उसको एक बर्तन में थोड़ा ठंडा करना है। ठंडा रेस्ट देने के बाद इसको एक छलनी से इसको छान कर और हम इस शीशे में से भर लेंगे और जरूरत के अनुसार इसको यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे जरूर आजमाइएगा। ये तेल बहुत ही असरदार है और प्लीज मेरी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।